ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਅਗਲਾ ਆਪਣਾ ਟੋਪਿਕ ਹੈ ਗੋਲਾਕਾਰ ਦਰਪਣ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਗੋਲਾਕਾਰ ਦਰਪਣ ਕਿੱਥੋਂ ਬਣਿਆ? ਗੋਲੇ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਹੈ, ਗੋਲਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਗੋਲੇ ਤੋਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤਾਂ ਗੋਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ। ਗੋਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਥ੍ਰੀ ਡਿਮੈਂਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਇਹ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਟੈਨਿਸ ਦੀ ਬੋਲ ਦੇਖੀ ਹੈ, ਅੰਦਰੋਂ ਖਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਇੱਦਾਂ ਨਾ, ਟੈਨਿਸ ਦੀ ਬੋਲ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦੀ ਬੋਲ ਦੇਖੀ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦੀ ਬੋਲ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਗੋਲਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਦੇ ਕੜਾ ਦੇਖਿਆ? ਕੜਾ ਜਾਂ ਬੈਂਗਲ ਜਾਂ ਚੂੜੀ, ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਚੱਕਰ ਹੈ, ਉਹ ਚੱਕਰ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਗੋਲ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਗੋਲ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਗੋਲ ਹੈ, ਪਰ ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ, ਇਹ ਗੋਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਚੱਕਰ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਵੀ ਰੇਡੀਅਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਰੇਡੀਅਸ ਇਹਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਰੇਡੀਅਸ ਹੁੰਦਾ, ਇਹਦੇ ਸੈਂਟਰ ਬਿੰਦੂ ਤੋਂ ਇਹਦਾ ਵੀ, ਮਤਲਬ ਰੇਡੀਅਸ ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ ਵੀ ਅਰਧ ਵਿਆਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਵੀ ਵਿਆਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਚੱਕਰ ਵਾਲੇ ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ, ਇਹਦਾ ਵੀ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਵਿਆਸ ਹੋਏਗਾ। ਆ ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਅਰਧ ਵਿਆਸ ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦੀ ਟੈਨਿਸ ਦੀ ਬੋਲ ਨੂੰ ਤੋੜ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਦਾਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਇੱਦਾਂ ਬਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੌਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਕੋਈ ਬਾਊਲ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕੌਲੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਛੋਟਾ ਤੋੜ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੰਨਾ ਪੀਸ ਕੱਟ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ਪੀਸ ਕੱਟ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਚਮਚ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਇਹ। ਸਮਝ ਗਏ ਨਾ ਗੱਲ ਜੀ? ਤਾਂ ਇਹ ਚਮਚ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਨਾ ਕੁ ਪੀਸ ਲੈ ਲਿਆ ਬਸ ਮੈਂ, ਆ ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਛੱਡਤਾ, ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਪੀਸ ਲੈ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਵਾਲਾ ਪੀਸ ਲਿਆ ਇਹ, ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਬੈਂਟ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਦੇਖੂੰਗਾ, ਇਹਦਾ ਸਾਈਡ ਵਿਊ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਪਾਸਵਾਂ ਪਾਸੇ ਤੋਂ ਦੇਖਦਾ ਪਿਆ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਬਣਾਊਂਗਾ ਇਹ ਸਾਈਡ ਵਿਊ ਹੈ। ਕਲੀਅਰ ਜੀ ਚੀਜ਼? ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਇੱਧਰੋਂ ਕੱਟ ਲਵਾਂ, ਜਿੱਧਰੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਕੱਟ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ, ਜਿੱਧਰੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤੋੜ ਸਕਦਾ। ਤਾਂ ਗੋਲਾ ਲੈਣਾ ਮੈਂ, ਗੋਲਾ, ਇਹ ਗੋਲਾਕਾਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਗੋਲਾ। ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਗੋਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਟੂੰਗਾ। ਆਹ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਕੇਂਦਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਕੇਂਦਰ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕੱਟ ਗਿਆ ਪੀਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਪੀਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੱਟ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਸੈਂਟਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਪੂਰਾ ਇੱਦਾਂ ਚੱਕਰ ਹੋਏਗਾ, ਪੂਰਾ ਗੋਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਗੋਲੇ ਦਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਬਿੰਦੂ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਬਿੰਦੂ ਸੀਗਾ, ਇਹੀ ਬਿੰਦੂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਰਹੇਗਾ? ਕੇਂਦਰ। ਅਤੇ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਿੰਦੂ ਹੋਏਗਾ ਪੀ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ, ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬਿੰਦੂ ਲਊਂਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਧਰੂਵ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਪੋਲ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪੋਲ। ਕਲੀਅਰ ਚੀਜ਼ ਇਹ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਕੇਂਦਰ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਸੀ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਸੀ, ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੋਲ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ? ਉਹ ਵਿਆਸ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਕੀ ਕਹੂੰਗਾ? ਵਿਆਸ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਲੀਅਰ ਚੀਜ਼ ਇਹ। ਸਮਝ ਰਹੀ ਗੱਲ? ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਚੀਜ਼, ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਮੈਜਨਰੀ ਰੇਖਾ ਖਿੱਚੂੰਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਅਸਲੀ ਰੇਖਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਮੰਨੂੰਗਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਨਾਮ ਰੱਖੂੰਗਾ? ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਐਕਸਿਸ। ਤਾਂ ਪ੍ਰਿੰਸ ਦੇਖਦੇ, ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਕੀ ਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਗੋਲਾਕਾਰ ਦਰਪਣ ਦੀ ਪਰਾਵਰਤਕ ਸਤਹ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਜਾਂ ਬਾਹਰ ਵੱਲ ਵੱਕਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਗੋਲਾਕਾਰ ਦਰਪਣ ਦੀ ਪਰਾਵਰਤਕ ਸਤਹ ਅੰਦਰ ਵੱਲ, ਭਾਵ ਗੋਲੇ ਦੇ ਕੇਂਦਰ ਵੱਲ, ਵੱਕਰ। ਵੱਕਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਵੱਕਰ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਗੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਵੱਕਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜੋ, ਸੌਰੀ, ਜੋ ਸਿੱਧਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਸਿੱਧਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਵੱਕਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਸਰਕਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਸਰਕਲ ਦੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਚਾਪ ਦਾ ਨਾਮ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਵੱਕਰ ਵੀ ਹੈ। ਆਹ ਇੱਕ ਰੇਖਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਮੁੜੀ ਹੋਈ ਰੇਖਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਇੱਕ ਵੱਕਰ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਆਰਕ। ਇਹ ਵੱਕਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਉਹ ਅਵਤਲ ਦਰਪਣ ਅਪਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਸਤਾ ਮਤਲਬ ਜਿੱਦਾਂ ਪਰਾਵਰਤਕ ਸਤਹ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵੱਲ ਹੋਵੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਬੈਂਡ ਕਰ ਲਓ, ਆਪਣੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੀ ਉਂਗਲੀ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਬੈਂਡ ਕਰ ਲਓ, ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲਿਸ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਪੋਲਿਸ਼ ਕਰ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਜੀ ਲਾਈਟ ਆਏਗੀ, ਇੱਥੋਂ ਜੀ ਲਾਈਟ ਕਰਾ ਕੇ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਵਾਪਸ ਜਾਏਗੀ, ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਪੋਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਧਰ ਲਾਈਨਾਂ ਮਾਰੀ ਨੇ, ਪੋਲਿਸ਼ ਵਾਲਾ ਪਾਸਾ ਹੈ, ਸਾਹਮਣੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸ਼ਕਲ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਇਹ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਵੱਕਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਵੱਕਰ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ? ਅਵਤਲ। ਇਹਦਾ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਮ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਅਵਤਲ ਦਰਪਣ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਮੈਂ ਲਾਈਨਾਂ ਲਗਾ ਦਿੰਦਾ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤਾਂ ਲਾਈਨਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਾਂ ਪਿੱਛੇ ਡਾਰਕ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਉਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ? ਉੱਥੇ ਪੋਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸਿਲਵਰ ਦਾ। ਤਾਂ ਲਾਈਟ ਜਦੋਂ ਆਏਗੀ ਇੱਥੋਂ ਜੀ, ਲਾਈਟ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਵਾਪਸ ਜਾਏਗੀ, ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਜੀ ਟਕਰਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵੱਲ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਤੋਂ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਤੋਂ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ, ਅਵ ਤਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਤੋਂ ਯਾਦ ਰੱਖ ਲਓ, ਅਵ ਤਲ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ, ਤੱਤੇ ਨੂੰ ਚੱਕ ਦਿਓ ਨਾ, ਅਵਤਲ, ਅੰਦਰ ਵੱਲ। ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਅਵਤਲ। ਜਿਹਦਾ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਰਿਫਲੈਕਟਿੰਗ ਸਰਫੇਸ, ਮਤਲਬ ਰਿਫਲੈਕਟਿੰਗ ਮਤਲਬ ਪਰਾਵਰਤਕ ਸਤਹ, ਜਿਹਦੀ ਅੰਦਰ ਵੱਲ ਪਰਾਵਰਤਕ ਸਤਹ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਮਿਰਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਚੀਜ਼ ਆ, ਦੋ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਇਸਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੋ ਇਹਦੇ ਸਫੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸਫੀਅਰ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਜਿਹੜਾ ਸਫੀਅਰ ਸੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਪਾਰਟ ਕੱਟ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਆਹ ਪਾਰਟ ਕੱਟ ਲਿਆ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਹ ਪਾਰਟ ਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਸਮਝ ਗਈ ਜੀ? ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟ ਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਇਹਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ 'ਚ ਹੀ ਰੰਗ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਜੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਿੱਛੋਂ ਦੀ ਰੰਗ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਬੈਕ ਸਾਈਡ ਤੋਂ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਰਿਫਲੈਕਟਿੰਗ ਸਰਫੇਸ ਅੰਦਰੋਂ 'ਚ ਹੀ ਬਣਦੇਗਾ। ਜਦੋਂ ਰਿਫਲੈਕਟਿੰਗ ਸਰਫੇਸ ਅੰਦਰੋਂ 'ਚ ਹੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੀ ਬਣ ਜਾਏਗਾ? ਅਵਤਲ। ਜੇ ਇਹੀ ਚੀਜ਼
ही चीज़ मेरे को सीगी इदा इनू मैं अंदरों चीज रंग कर दूंगा तो रिफलैक्टिंग सरफेस मेरी बन जाएगी इधरों, तो रिफलैक्टिंग सरफेस जो इधरों बन जाएगी एक बन जाएगा मेरे को उत्तल दर्पण। ठीक है जी, ये आप मिरर पढ़ते मैं उत्तल दर्पण ने, ठीक है लेंस नहीं है साढ़े को क्लीयर चीज़, असं गोले तो चक्या सीगा इस करके कि ने गोलाकार दर्पण ने, ये गोलाकार दर्पण इस करके ने क्योंकि असं गोलियां तो बना रहे हैं आ चीज़ कट के दे विचों, क्लीयर चीज़ है। वो गोलाकार दर्पण जिसकी परावर्तक सतह बार वाल वक्र है वो उत्तल दर्पण कहवाता है। इन दर्पणों का रेखा चित्र 10.1 विखाया गया है, 10.1 देख लेंगे की है साढ़े को अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का मतलब की है, लाइट इतों आएगी इन टकरा के इदा वापस मुड़ जाएगी, लाइट इतों आएगी लाइट टकरा के इदा इदा की करेगी वापस इदा मुड़ जाएगी, है ना। तो जी लाइट इतों ही टकरा के हो रही है इदा वापस मुड़दिया पे ने, लाइट टकरा के इदा मुड़दिया पे ने, ये को मतलब ये इधरले पासे रंग किया हो इतने रंग किया हो, क्लीयर चीज़। हूँ ये इधरले पिछे वाले पासे रंग किया हो तो लाइट इतों सामने जी आएगी सामने टकरा के इदा मुड़ जाएगी, क्लीयर चीज़। ये अंदर दे वालू अंदर नू वाल परावर्तक करता पाया, ये अपनी बारली तो परावर्तक करता पाया। चम्मच दे चम्मच दी दो साइड होंदिया ने ना, चम्मच दे तेरे कोल दो साइड ने तो इनू देख सकते हो तुसी तरीके नाल। आ देखो जिवें साडे कोल चीज़ बनी हुई हैगी, है ना, ये इमेज दे विच साडे कोल की है, ये साडे कोल की है जे ध्यान नाल तुसी देखो, ये साढ़े को चीज़ हैगी है आह जो जो तुम लाइट इतों आ रही है इतों जी टकरा के इदा वापस जा रही है, जो इतों जी आ रही है टकरा के इतों जी टकरा के इदा वापस जा रही है, जे तो आह चीज़ में स्टडी करते पे हो पिछे रंग करके इतने जी ऑब्जेक्ट रखते पे हो। ठीक है जी, आड़े को कनकेव, कनकेव तेरे को अवतल। ठीक है, जो तुम कह रहे हो लाइट इतों जी टकरा के इदा वापस जा रही है इतने करके इदा वापस जा रही है इधरले पासा देखते पे तो थोड़े को उत्तल। गल एको ही चीज़ है, जिन्हें मर्जी पास स्टडी कर लो, असं की करते हैं एक पास रंग करते हैं ता कि असी कनकेव भी हुई है तो कन्वैक्स भी उस तरीके ही बनता, एको तरीके बनता। मान लो एक किचो कटिया हुआ इदा किसी सफीर के कट लिया, ये जो हिस्सा है ये किसी सफीर के कट लिया, क्लीयर चीज़ है। तो फिर साढ़े को बन जाता है कहता हूँ की करा असी अगे की कह रहे साढ़े को, ये कह रहा इन्हों विखाया गया है कि इन्हें दोनों चित्रों नोट करो कि दर्पण की सतह को पॉलिश किया हुआ है ना, पॉलिश करते हैं इस चीज़ को। हूँ तुम समझ सकते हो कि चम्मच के अंदरले पासे वाली गोलाकार सतह लगभग अवतल दर्पण वर्गी है, तो चम्मच के बाहर वाली उभरी हुई सतह लगभग उत्तल दर्पण वर्गी है। गोलाकार दर्पण बारे होर वधेरे ज्ञान प्राप्त करने तो पहला आओ कुछ शब्दों के पदों बारे ज्ञान प्राप्त करिए तो उन्होंने भाव समझिए। इन शब्द गोलाकार दर्पण बारे चर्चा करते समय आम करके वरतों करते हैं, उन्होंने नामों को जान लेंगे। हूँ आप कहना गोलाकार दर्पण दी परावर्तक सतह के केंद्र दर्पण में ध्रुव कहते हैं, किनू गोलाकार दर्पण के परावर्तक सतह, असं इनू कहने परावर्तक सतह है साढ़े को, क्लीयर चीज़। जी परावर्तक सतह है साढ़े को, इतने मैं एक पॉइंट लैंना पी, इनू मैं की कहना ध्रुव। ठीक है, ये कितों बहर आया होना इदा, यह सफीर चो बहर आया होना, है ना, ये इदा सफीर चो बहर आया होना, समझ रहे गोला, ये इदा सीगा ये मेरे को, जरा इतने मैं पॉइंट लूँगा मेरे को पॉइंट की होगा पी, क्लीयर चीज़ है। जिसन ध्रुव में आम करके पी अखर न दर्शाया जाता है। गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह तो जी आह वाली सतह है, यदा की नाम है परावर्तक सतह। ठीक है जी, गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह में एक गोले का भाग है, कि भाग है देखो याद गल ये समझो, गोले का भाग है, ये कि भाग है गोले का भाग है, गोले चो कटी हुई है ना इदा, एक गोले चो कटी हुई है इस करके गोले का भाग है। इस गोले का केंद्र गोलाकार दर्पण में वक्रता केंद्र कहवाता, तो इन फिर अभी कहेंगे वक्रता केंद्र क्योंकि यह वक्र की शेप के है, तो जो गोले का केंद्र होएगा आ जोड़ा गोले का केंद्र है ये साढ़े को है वक्रता केंद्र, यदा की नाम की रखते हैं अभी गोले के केंद्र का, कि नाम रखते हैं वक्रता केंद्र। इसमें कि दर्शाने सी दे सेंटर ऑफ करवेचर भी बोलते हैं इनू, क्लीयर चीज़। उस तो बाद इन्हें विचकार की दूरी, कृपा करके ध्यान दो कि वक्रता केंद्र दर्पण का भाग नहीं है, मतलब दर्पण का भाग नहीं, वो बार बिंदु है ना, क्योंकि दर्पण तो इतने तक ही है, दर्पण तो मेरे को सिर्फ आही है, तो बिंदु का आह वाला वक्रता केंद्र का बिंदु इतने है मेरे को बाहर है, यह परावर्तक सतह तो बाहर स्थित है। अवतल दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तक सतह के सामने होंगे है, कि हों बिल्कुल सामने होंगे है, पर उत्तल दर्पण वक्रता केंद्र परावर्तक सतह के पिछे होंगे क्योंकि लाइट यदि इतों आनी है टकरा के जानी है, इस करके पिछे है तो ये की है सामने है, पर उत्तल दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तक सतह के पिछे स्थित होंगे है। तुम चित्र 10.2 ए 10.2 नोट कर सकते हो, गोलाकार दर्पण दियाँ परावर्तक सतह और गोले का जिस भाग उसका अर्ध व्यास का दर्पण वक्र अर्ध व्यास कराता है, जोड़ा आ अर्ध व्यास होएगा यदा की नाम रखिया, यदा की नाम रखता से अभी वक्रता
अर्धव्यास। ये वक्रता क्यों रखते पे हाँ, क्योंकि ये वक्र की शेप के वक्र है, ये करव है ना, सीधा नहीं है, फ्लैट नहीं है, वक्र है। इस करके यही वक्रता की होगा तेरे को, यही की होगा तेरे को वक्रता अर्धव्यास, मतलब डिस्टेंस बिटवीन दूरी सी तो लैके पी के बीच घर जी दूरी है, यह दूरी तेरे को की है वक्रता अर्धव्यास, जिसनों आर अखर न दर्शाया जाता है, जिन्होंने अभी कहना दिखाने आर के अखर के नाल। गोलाकार दर्पण ध्यान दौ कि पी सी दूरी वक्रता का अर्धव्यास के बराबर, जी पी सी की दूरी है वह कि बराबर है अर्धव्यास के, उन्होंने कहना दर्शाने अभी आर के नाल दर्शा दें। गोलाकार दर्पण के ध्रुव और वक्रता केंद्र में लंघती हुई एक सीधी रेखा की कल्पना करो, कहता वक्रता के ध्रुव के सोचो कि एक सीधी रेखा लंघती पई है, इस रेखा को दर्पण के मुख धुर है, की कहें अपना दर्पण का इनू की नाम दिता हुआ सी, दर्पण का मुख धुरा, की नाम दें दर्पण का मुख धुरा कहने, क्लीयर चीज़। तो कि शब्द हो गए साढ़े को वक्रता अर्धव्यास, वक्रता केंद्र, तो पोल है ना, कि शब्द आ गए साढ़े को, तीन चार शब्द आ गए साढ़े को, कि शब्द आ गए साढ़े को, इदा मिरर सेगा क्योंकि मिरर तो इतों ही कटिया हुआ है, तो इतने सब तो पहले मेरे को आएगा पोल, पोल का नाम मेरे को है ध्रुव। ये एक लाइन मन के चलो, जी लाइन निकल के जा रही है, एक इमेजनरी लाइन है, ये है नहीं असी बनाई है, मन के चलते पे हैं, मन के चलते जो एक लाइन निकलती पी है, ये लाइन का नाम सी रखता है मुख धुरा कहते हैं, इनू की कहते हैं मुख धुरा, मुख धुरा मतलब प्रिंसीपल एक्सिस, ये मेरे को की चीज़ है प्रिंसीपल एक्सिस मुख धुरा, ये लाइन की नाम दूंगा मैं मुख धुरा, मतलब कि चीज़ है प्रिंसीपल पी ए एल पल वाली पल एक्सिस, ठीक है जी। आ सी है क्योंकि वक्र सीगा, ये वक्र सीगा जड़ा यह एक यदि सतह की वक्रता है, इस करके की है वक्रता केंद्र, ठीक है, इनू कि दर्शाने सी नाल। आ मेरे को आर रेडियस सी तो पी के विचकार की दूरी, सी तो पी सी मतलब पी सी मतलब पी तो सी के विचकार, पी सी लिखने का मतलब कि पी तो सी तक की दूरी, वो कि दर्शाना मैं आर के नाल, तो आर की है मेरे को रेडियस ऑफ करवेचर, मतलब एक मेरे को रेडियस ऑफ करवेचर मतलब वक्रता केंद्र, क्लीयर चीज़। तो यह मेरे को मुख धुरा, आह लाइन तुम्हें याद रखनी रखनी है मुख धुरा, तो इतने ये विचार की होंगे तेरे को फोकस एफ, ये बिल्कुल अद्ध के होंगे, इतने एक बिंदु होंगे इन्होंने दोनों का अद्ध के तेरे को होंगे फोकस, तो फोकस तेरे को होंगे है दैट मीनस ये दोनों का हाफ, मतलब पी सी का हाफ, पी सी जब मैं हाफ कर दिना तो मैं मिल जाता फोकस मिलता, मतलब जब मैं आर न हाफ कर दिना है ना, आर या रेडियस मैं हाफ कर दिना मैं मिल जाता एफ मिल जाता, तो एफ का फॉर्मूला तेरे को बनता आर बाय टू, या तुम कह सकते हो आर इज इक्वल टू टू एफ, ठीक है जी। जो रेडियस होंगे टू टाइम्स ऑफ एफ होंगे। तो नैक्सट साढ़े को है याद करो कि मुख धुरा दर्पण के ध्रुव उत्ते लंब है, दर्पण के ध्रुव उत्ते जो दर्पण का ध्रुव है वो उत्ते की है ये जो दर्पण का ध्रुव है आ जो दर्पण का ध्रुव है ना पोल वो उत्ते लंब है, इतने 90 डिग्री बनाता है मुख धुरा, जो इधर पोल लैके चलते हो इधरों कट दे है ना, तो यह भी इतने की बनाता पाया 90 डिग्री बना रहा है, बस ये लिखी हुई है। आओ दर्पण नाल संबंधित एक महत्वपूर्ण शब्दों को क्रिया द्वारा समझिए, हमने आप सारा की समझना क्रिया द्वारा समझना है। चेतावनी कहते सूरज वाल दर्पण द्वारा परिवर्तित सूर्य के प्रकाश वाल सीधा कदे ना वेखो, ये तुम्हारी अखों को हानि पहुँचा सकता है। एक अवतल दर्पण को अपने सज्जे हाथ में फड़ो, इसकी परावर्तक सतह को सूरज वाल करो, इधर दर्पण को की कर लो अपने हाथ फड़ लो, ठीक है जी, इतों सूरज सतह वाल कर लो, इतों जो प्रकाश आएगा ये सामने एक पेज में पकड़ लो अपने हाथ के नाल, जी इतों प्रकाश आएगा इतों ही टकरा के ये सारा इदा जाएगा, ठीक है जी, इदा जाएगा ये उत्ते जाएगा, वो देखते कि दर्पण द्वारा परिवर्तित प्रकाश को दर्पण के लागे रखी कागज़ की मोटी शीट उत्ते पाओ, यदि मोटी शीट के उत्ते पाओ, कागज़ की शीट में सहजे सहज अगे पिछे करो ताकि कागज़ की शीट के उत्ते एक चमकता तिखा बिंदु मिले, इनू इदा सैट करना इनू अगे पिछे करना ताकि एक बिंदु मिले, बिंदु प्राप्त हो जाए, दर्पण के कागज़ में कुछ मिनटों लिए उस स्थिति में फड़ के रखो, तुम की वेखते हो अजिह क्यों होंगे है तो तुम की लगेगा ये किस करके हो रहा है, ठीक है जी। तो ये तेरे को है चीज़ ये कहता सब तो पहला कागज़ सुलगना आरंभ करता है और धुआं उठन लगता है, अंत में कागज़ अग भी फड़ सकता है, यह क्यों जलता है, सूरज तो आने वाला प्रकाश दर्पण द्वारा एक तिखे चमकदार बिंदु के रूप में केंद्रित होता है, असल में एक कागज़ की शीट उत्ते प्रकाश का यह बिंदु सूरज का प्रतिबिंब है, वो सूरज की इमेज बनती पी है, वे बिंदु अवतल दर्पण का फोकस है, यह बिंदु की अवतल दर्पण का फोकस, इतने की है अवतल दर्पण का की है फोकस है, सूरज दे तो सूरज के प्रकाश के केंद्र तो उत्पन्न ताप के कारण कागज़ बलता है, दर्पण की स्थिति तो इस प्रतिबिंब की दूरी दर्पण की लगभग फोकस दूरी होंगी है, क्या दर्पण की जी स्थिति है तो इस प्रतिबिंब की दूरी दर्पण की स्थिति तो दर्पण पे तेरे को दर्पण पे दर्पण की स्थिति तो इस प्रतिबिंब की दूरी जोड़े प्रतिबिंब बनता पाया इतने प्रतिबिंब बनता पाया दिखूगा तो ये ही पर तुम्हें इधर अगर इतने इतने बनती पी है इमेज दर्पण की दूरी तो लगभग फोकस दे दूरी होंगी है, ठीक है, एक होर इमेज वो हिसाब के नाल समझ सकते किस तरीके हैगी है वो तुम आ इमेज देख सकते हो, ये थोड़ा जरा मैं व्डा करके देखदा
ये वड्डी हो सकती है, इन्हें वड्डा करने की कोशिश करते हैं। नहीं वड्डी नहीं हो रही है, साइज रीसाइज करके देख लेते हैं। दोबारा रीसाइज करके देख लेते हैं। देखो ये तेरे को आ रही है इदा की इमेज आ रही है, इतों चीज आ रही है, ठीक है जी। इतने इमेज बनती पी है, उल्टी इमेज तो सामने बनती पी है, ठीक है जी। पर सूँ प्रतीत कर रहा है एक कनकेव है, ये मतलब तेरे को है, ये तेरे को ये उत्तल है, ये तेरे को की है अवतल है, ये तेरे को की है अवतल, ये तेरे को की है उत्तल, ठीक है जी। तो यदि इमेज सामने बनती पी है, ये तेरे को की है फोकल पॉइंट, ये फोकस तो पिछे बनती पी है इमेज। पर ये को इमेज बनती पी है फोकस के उत्ते बनती पी है, ये की बनती पी फोकस के उत्ते बनती पी है। कहना की चाह रहा है, ये कहना इस तरीके चाह रहा कि मिरर इदा तेरे को पहला यदि रूल समझते हैं, रूल साढ़े को ने रूल नंबर वन, ये तेरे को सीगा मुख धुरा, ठीक है। ये तो तेरे को की है सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब तेरे को की है वक्रता का केंद्र, जिहड़ी रेखा वक्रता केंद्र दे समांतर आएगी वो किहदे विचों कट के जाती है, हमेशा फोकस चो, रूल नंबर वन। जिहड़ी रेखा समांतर आएगी, आ समांतर आ रही है किहदे मुख धुरे दे, वो किहचों कट के जाएगी फोकस चो। जिहड़ी रेखा फोकस चो कट के जाएगी, कोई रेखा मान लो फोकस चो कट के जा रही है, वो फोकस चो निकल के जा रही है कोई रेखा, और इत्थे टकराने तो बाद की हो जाएगी, वो समांतर हो जाएगी किहदे मुख धुरे दे, ठीक है। दो रूल बन गए जी, पहला रूल जे कोई रेखा समांतर आती है हमेशा खिचों कट के जाती है फोकस चो, दूजा रूल जे कोई रेखा फोकस चो कट के जाती है तो की हो जाती है समांतर हो जाती है, क्लियर जी। ये दूजा रूल, हुण जिन्नियां भी रेखावां उहदे ते गिरदियां पईआं ने, इत्थे रेखा गिरी फोकस चो, इहदे समांतर आई वह भी फोकस चो, इहदे समांतर आई वह भी फोकस चो, इत्थों समांतर आई ये भी फोकस चो, इत्थे समांतर आई ये भी फोकस चो, ये सारी कित्थों जाणगियां एफ ते बनाणगियां। जिहड़ी इत्थे बनदा पिआ फोकस से, इतने की बनती है यदि इमेज बनती पी है सूरज की, जो वो कितने आ इनफिनिटी पर आ, बहुत दूरी दूरी पर आ, कितने आए अनंत दूरी पर आ, तो कितने इमेज बनती है फोकस से बनती है इमेज, क्लीयर चीज़ है। तो इतने की बनता पे देखो हूँ तेरे को इतने की होंगे पाया है, इतों ची रे एक आई, हाँ तेरे को की है इतों एक आड़ी लाइन में मन के तुम कि चलेंगे हो मुख धुरा है, ये कि लाइन है मुख धुरा है, मुख धुरा देख की आई समांतर रेखा आई, समांतर रेखा कि कट के गई फोकस चो, फिर दूजी रेखा आ एरो तुम समझ आ रही होने हूँ इतों आई इतों तक कट के कि गई मुख धुरे चो, ये भी जी समांतर आई वो खिचों कट गई मुख धुरे चो, जी ये समांतर आई वो भी खिचों कट गई समांतर के, ठीक है जी। चीज़ ये कहता इस तो उत्पन्न, तो उत्पन्न ताप के कारण कागज बलता है, दर्पण की स्थिति के प्रतिबिंब की दूरी दर्पण के फोकस दूरी होंगी है, आओ इस प्रेक्षण में एक किरण के चित्र समझने का यतन करिए, तो चित्र तेरे को समझिए, चित्र 10.2 ध्यानपूर्वक वेखो, अवतल दर्पण उत्ते मुख धुरे के समांतर कुछ किरणा आपतित हो गई ने, परावर्तित किरणों का प्रेक्षण करो, वो सारिया दर्पण के मुख धुरे के एक बिंदु से मिल रही ने, कितने मिल रही ने एक बिंदु से मिल रही ने, यह बिंदु अवतल दर्पण का मुख फोकस कहलाता है। इस तरह चित्र 10.2 ध्यान वेखो, उत्तल दर्पण द्वारा मुख धुरे के समांतर किरणा किस प्रकार परावर्तित होंदिया हैं, परावर्तित किरणा मुख धुरे उत्ते एक बिंदु तो आउंदियां प्रतीत होंदिया हैं, यह बिंदु उत्तल दर्पण का मुख फोकस कहलाता है। गोलाकार दर्पण के ध्रुव और मुख फोकस विचकार की दूरी फोकस दूरी कहलाती है, तो एफ अखर नाल इहनूं दर्शाया जाता है, उसी की नाम दे दिंदे आ, एफ का अखर का नाम दे दिंदे आ। उस तो बाद की कह रहे हैं, गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह वधेरे करके गोलाकार ही होंदी है, इसकी सतह गोलाकार सीमा रेखा होंदी है, गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह का व्यास दर्पण का द्वारा द्वारक अपरचर कहलाता है, इस विच दूरी एम एन द्वारक दर्शाती है, ठीक है जी। कि दर्शाती है एम एन दूरी दर्शाती है, तो अपनी चर्चा में केवल उन्होंने गोलाकार दर्पणों बारे विचार करेंगे जिन्हों द्वारा दर्पण के वर्क का अदरता तो बहुत छोटा व्यास है। आप एक बार दोबारा देख लें शुरू तो, इतने कह रहे हैं कि कहता अवतल दर्पण उत्ते मुख धुरे के समांतर कुछ किरणा आपतित हो गई हैं, 10.2 A फिगर के, तो वह सारिया दर्पण के मुख धुरे उत्ते एक बिंदु से मिल रही हैं, कितने आके मिलदियां ने, ये 10.2 दे ए विच की कह रहे हैं वो इतने एक बिंदु से आके मिलदियां पईआं ने, क्लीयर चीज़ है, एक बिंदु से आके मिलदियां पईआं ने। ते अगे वो की कह रहे हैं, अगे इतने कह रहे हैं कि परावर्तित किरणा मुख धुरे उत्ते एक बिंदु तो आउंदियां प्रतीत होंदियां हैं, ये बिंदु उत्तल दर्पण का मुख फोकस कहलाउंदा है,
गोलाकार दर्पण के ध्रुव और मुख फोकस के विचकार की दूरी फोकस दूरी कहलाती है। फोकस दूरी की होंगी है, गोलाकार दर्पण हो गया साढ़े को, इतों जी एक समांतर धुरा इतों जी लाइन कट के इतने कट के जाएगी, ये की है फोकस है। तो फोकस इतों जी लैके मुख धुरे तो लैके ये बिंदु उत्तल दर्पण का मुख फोकस कहती है ना। गोलाकार दर्पण के ध्रुव और मुख फोकस विचकार की दूरी फोकस दूरी कहती है, तो उसको एफ न दर्शाया जाता है। तो जी आह वाली दूरी होंगी असं कि दर्शाने एफ न। इतने मेरे को सेंटर ऑफ कर्वेचर है ना, सेंटर का इन्हें मैं कहना दर्शाना है आर दे। क्लीयर जी चीज़। तो जे आ भी आर है, आ टोटल आर है, एक कला कि एफ है, तो तुम एफ का मतलब आर का अद्ध कर दें हो तो तुम्हें एफ लभ जाता है। कहना गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह वधेरे करके गोलाकार होंगी है, इस सतह की गोलाकार सीमा रेखा होंगी है। गोलाकार दर्पण की परावर्तक सतह का व्यास दर्पण का द्वारक कहाती है। चित्र 10.2 एम एन द्वारक को दर्शाती है। एम एन साढ़े को है, एम एन की साढ़े को द्वारक कितने तो कितने तक द्वारक है, आ पॉइंट तो लैके इतने तक आ जोड़ा पार्ट है जी यदि दूरी होएगी, असं इतों एक लें लेंथ खिंचते हैं जी लेंथ होएगी साढ़े को होगी द्वारक हो जाती है साढ़े को। द्वारक साढ़े को चीज़ है, मान लो इदा मेरे को गोला सगा है ना जी, आ मेरे को गोला से ना, इनू मैं इतों भी कट कर सकता, इनू इतों कट कर सकता, इनू इतों भी कट कर सकता जी। मैं लेंस एडा क लियाए, लेंस इदा लियाए, लेंस इदा लियाए कि लेंस इदा लियाए, जो तो मैं इन्ना क लियाए तो ये मेरे को एम एन हो गया, तो आह द्वारक हो गया। ये एम एन हो गया तो द्वारक हूँ व्डा हो गया। इतों लै लिया एम एन तो द्वारक आह चीज़ होगी, इतों लै लिया एम एन तो द्वारक एंड एम एन जी एम एन तक है, ये मेरे को द्वारक। क्लीयर जी चीज़। ये जिन्ना मतलब व्डा, जिन्ना व्डा लेंस है या तुहाडे कोल जिन्ना व्डा मिरर है, उन्ना तुहाडे कोल की होंदा द्वारक हो जाता हो। तो यह तुहाडे कोल की हो गया द्वारक हो गया, ये ठीक है जी चीज़ है। तो यदा कि नाम रखते हैं एम एन द्वारक नूं दर्शाती है। असी अपनी चर्चा में केवल उन्हों गोलाकार दर्पणों बारे विचार करांगे जिन्हों का द्वारक उन्होंने वक्रता अर्ध व्यास तो बहुत छोटा है, जो उन्हों का वक्रता अर्ध व्यास है उत्तों छोटा हो। जो वक्रता अर्ध व्यास इतने तक तुहाडे कोल वक्रता अर्ध व्यास है ना, उत्तों ये अर्ध व्यास तो की हो द्वारक छोटा हो, असी सिर्फ उन्हों बारे गल करेंगे। दैट मीनस आ जो द्वारक है छोटा होना चाहिए है कि गोलाकार दर्पण के वक्रता अर्ध व्यास आर के फोकस विचकार कोई संबंध है कहते कहते विचकार वक्रता का अर्ध व्यास अर्ध व्यास इतने मेरे को है फोकस फोकस तो द्वारक आ मेरे को है एम एन द्वारक एम एन आ मेरे को एम है आ मेरे को एन है कहते इन कोई संबंध है। छोटे द्वारक वाला गोलाकार दर्पण लिए वक्रता अर्ध व्यास फोकस दूरी तो दुगना होंगे है। असी इस संबंध में आर टू एफ नाल दर्शाने क्योंकि जे इतने तक रेडियस है आ मेरे को है फोकस है ना, आ टोटल किन्ना है आर तो आ किन्ना है एफ, मतलब जे आ पॉइंट एफ है तो भी किन्ना एफ है, तो टू एफ मेरे को इक्वल हो गया आर, दो एफ के देख लो गया आर देख। इस तो स्पष्ट होंगे कि किसी गोलाकार दर्पण का मुख फोकस उस ध्रुव के वक्रता केंद्र में मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु होंगे है। तो एफ थोड़े को है कि गोलाकार दर्पण का मुख फोकस है जोड़ा एफ है उस ध्रुव और वक्रता केंद्र में मिलाने वाली रेखा का मध्य बिंदा होंगे। तो आड़े को है गोलाकार दर्पण जोड़ा मुख फोकस है वह की है उसके ध्रुव और वक्रता का केंद्र आदा ध्रुव हो गया, तो आ वक्रता का केंद्र हो गया, इतने मेरे को वक्रता का केंद्र हो गया। तो इन्हों मिलाने वाला इन्हों मिलाने वाली रेखा का मध्य बिंदु होंगे जो इन्हों मिलाऊगी रेखा, आ रेखा मिला रही ना दोनों किनू मध्य बिंदु में तो वक्रता के केंद्र उन्होंने विचार क्यों होंगे मध्य बिंदु होंगे है। क्लीयर जी चीज़। फोकस ये आती है तो फोकस कहते कि लाई करता थोड़े को जो तुम इदा बनाने हो तो जो फोकस की होंगे आता वक्रता का केंद्र हो गया, आड़े को हो गया धुरा हो गया, तो धुरे दे जी रेखा मिला रही है वो विचार थोड़े को है एफ, ठीक है समॉल एफ। क्लीयर चीज़। तो यही जिहड़ा असीं बना रहे हैं ये उत्तल ते अवतल तुसीं ये ध्यान रखना है, ठीक है जी। बस ये दो मिरर किहड़े हैगे ने इन्हां नूं ध्यान नाल स्टडी कर लेना है। जिहड़ा नैक्सट टॉपिक आपां नैक्सट वीडियो लैक्चर 'च देखदे हां वो टॉपिक साडे कोल की है, वो टॉपिक है गोलाकार दर्पणां द्वारा प्रतिबिंब बनना। फिर जब प्रतिबिंब बना देखांगे पढ़ांगे किस तरीके नाल बनदे आ, ठीक है। जे वीडियो लैक्चर तुहानूं पसंद आता तुसीं लाइक कर सकदे हो, जे नहीं पसंद डिसलाइक भी कर सकदे हो, जे पहली बार देख रहे हो सबसक्राइब कर सकदे हो, तो बैल आइकन दबा सकदे हो। ये वीडियो लैक्चर देखने का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।